अक्सर आपने सुना होगा कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्नीजिंग हमें नहीं करनी चाहिए या अपनी छींकों को आने से रोकना नहीं चाहिए। तो चलिए आज मैं आपको स्नीजिंग यानी कि छींकों के बारे में 3 वेरी इंफॉर्मेटिव फैक्ट्स बताऊंगी। सो फैक्ट नंबर 1, अगर आप ज़्यादा स्ट्रॉन्ग छींकते हो तो आपकी पसलियों की एक हड्डी टूट भी सकती है। हालांकि वो वापस जाके कुछ समय के बाद जुड़ भी जाती है, लेकिन आगे से ध्यान रखिएगा। नाउ फैक्ट नंबर 2, अगर आप अपनी आने वाली छींकों को रोकने की कोशिश करते हैं, वो भी मुंह बंद करके, तो ये हरकत आपकी जान ले सकती है। सो आगे से प्लीज़ ध्यान रखिएगा। फैक्ट नंबर 3, जब हम छींकते हैं तो हम 1 सेकंड के लिए मर कर वापस जिंदा हो जाते हैं। अगर ये छींकों की बात आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।